अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बनाएंगे यमी सा फ्लफ़ी सा सॉफ्ट सा केक। सो यमी सॉफ्ट। जब मैंने इसकी बाइट ऊपर उठाई, इसको प्रेस किया, वाओ ये देखिए कितना सॉफ्ट और बहुत मज़े का बना है। तो आज मैं आपसे शेयर करूंगी इस मज़ेदार से केक की रेसिपी। चलें स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हमने 2 एग्स लिए। एग्स को अच्छे तरीके से आपने फेंट लेना है ताकि उनमें लम्स ना रहें। उसके बाद आपने सेकंड जो चीज़ इसमें ऐड करनी है वो शुगर ऐड करनी है। 1 कप शुगर ऐड कर लें। शुगर ऐड करने के बाद आप इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स करें। इन दोनों चीज़ों को आपने अच्छे तरीके से मिक्स करना है और मिक्स आपने इतना करना है ताकि इसमें लम्स बिल्कुल भी ना रहें। इसको अच्छे तरीके से मैं फेंटती जा रही हूँ। अगर आपके पास मशीन है तो आप मशीन से भी इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर सकते हैं, लेकिन मैं हाथ से भी इससे मिक्स करना पसंद करती हूँ। अब इसमें जो हम नेक्स्ट चीज़ ऐड करेंगे वो हम ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल इसमें हाफ़ कप ऐड किया है। आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा भी कर सकते हैं या थोड़ी कम भी कर सकते हैं, लेकिन हाफ़ कप इसकी क्वांटिटी बिल्कुल ठीक है। ऑयल डालने के बाद अब आपने इन तीनों चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करें। इन्हें मिक्स वेल कर लें अच्छे तरीके से। आपने बार बार चेक करना है कि इसमें लम्स तो नहीं, क्योंकि अगर लम्स रहेंगे तो वो सॉफ्ट और फ्लफ़ी केक बिल्कुल भी नहीं बनेगा। अब हम इसमें 1 कप डालेंगे मैदा। मैदा डालने के बाद आपने इसे अच्छे तरीके से मिक्स करना है और मैदा डालने के बाद अब हम इसमें 1 टीस्पून डाल देंगे बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर डालने के बाद हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स किया और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं फ्रेश ऑरेंज। ये बिल्कुल फ्रेश ऑरेंज जूस है। इसके बाद जो चीज़ हम इसमें ऐड करेंगे वो ज़रदा रंग है, थोड़ा सा कलर के ऑरेंज के छिलके हैं जिन्हें हमने बॉईल करके अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लिया है। और अब फ्रेश ऑरेंज जूस के साथ बॉईल किए हुए छिलके और थोड़ी सी बॉईल की हुई गाजरें इसके टेस्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगी और बहुत ही यम्मी बनाएंगी। अब आपने इन तमाम चीज़ों को जो चीज़ें आपने इसमें ऐड की हैं, इन तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें जो नेक्स्ट चीज़ ऐड करने लगे हैं वो है इसमें कोकोनट पाउडर है। इसको हाफ़ कप हमने इसमें कोकोनट पाउडर ऐड करने लगे हैं। कोकोनट पाउडर ऐड करने के बाद आपने इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है और अब हम इसमें 1 कप फ्रेश मिल्क ऐड कर रहे हैं। फ्रेश मिल्क ऐड करने के बाद आप इन तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कि अब हमारा मटेरियल जो है बेक होने। अब एक बाउल लेंगे, उसे ऑयल करेंगे, उसके बाद हम इसमें अपना मटेरियल डाल देंगे और इसके बाद ये बेक होने के लिए रेडी है। आप चाहें तो इसको ओवन में भी बेक कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको ओवन में बेक नहीं कर रही। हम इसको एक पतीली में बेक करेंगे ताकि जिनके पास ओवन नहीं वो भी इजीली घर में बैठ के ये केक एंजॉय कर सकते हैं। पतीली को हमने पहले ही गर्म कर लिया है। अब हम इसमें अपना तमाम मटेरियल ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद अब हम इसको दम पे रख देंगे, कवर कर देंगे। अराउंड अबाउट 20 to 25 मिनट में आपका यमी सा फ्लफ़ी सा सॉफ्ट सा केक बन के बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको डिश आउट करेंगे, बाहर निकालेंगे और देखेंगे इसका टेक्सचर और इसका लुक और इसका टेस्ट कैसा है। एक दफ़ा आप इसको चेक कर लें क्या ये अच्छे तरीके से कुक्ड है। आप देख सकते हैं कि हमारा केक बिल्कुल अच्छे तरीके से कुक्ड है, यानी डिश आउट होने के लिए और खाने के लिए एंजॉय करने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको डिश आउट करेंगे। इसको आराम से आपने डिश आउट करना है। आप देख सकते हैं कि हमारा केक जो है आराम सुकून से डिश आउट हो गया है। अब हम अपने केक को चेक करेंगे कि हमारा केक कैसा बना है। वाओ सो यम्मी। आप देख सकते हैं कि केक बहुत मज़े का लग रहा है। अब इसको देखेंगे क्या ये सॉफ्ट है। यस, सो सॉफ्टी। कटिंग करने के बाद हम अपना केक चेक करेंगे कि केक हमारा कैसा लग रहा है और इसका टेक्सचर कैसा है। सो यमी एंड सॉफ्ट। तो हमारी यूट्यूब फैमिली, आज हमने आपके साथ शेयर की है एक क्विक और बहुत मज़े की रेसिपी। यकीनन आपको बहुत पसंद आई होगी। आप अपने घर में ट्राई कीजिएगा और हमें फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़, बाय।